नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है और घोड़ाई और आप लोग देख रहे हो घोटेक यूट्यूब चैनल। सो दोस्तों, टुडे मेरे पास है Oppo A74 5G फ़ोन। दोस्तों, मैं इस फ़ोन को अनबॉक्सिंग करूंगा और उसके साथ ही साथ इसका फीचर्स भी आप लोगों के साथ एक्सप्लेन करूंगा। सो दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वेलकम बैक दोस्तों Oppo A74 5G जो फ़ोन है, Oppo एकदम बहुत ही अच्छा एक फ़ोन है। बहुत ही कम समय में इंडिया में लॉन्च हुआ था, पर इसका बैक कैमरा फ्रंट कैमरा इतना अच्छा था जिससे कि ये वर्ल्ड का बहुत ही पॉपुलर एक फ़ोन हो गया। दोस्तों, ओप्पो का जो 5G फ़ोन बहुत प्राइस का होती है। हर कंपनी जो 5G फ़ोन लॉन्च कर रहा है तो उस फ़ोन में तो प्राइस जो है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, बिकॉज 5G फ़ोन है। बट यहाँ पर जो ओप्पो A74 जो फ़ोन है, इसका प्राइस एकदम बजट में है और इसका जो अप्रॉक्सीमेट प्राइस है वो 15,990 का प्राइस है। इसके साथ आप पा सकते हो 6 GB रैम और 128 GB स्टोरेज। दोस्तों इसका जो एंड्रॉयड है वो 11 का एंड्रॉयड है और उसके साथ ही साथ 11.3 का एक iOS पा सकते हो। दोस्तों इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होगा जिससे कि आपका इस फ़ोन में जितना भी सिस्टम वगैरह है बहुत ही स्मूथली ये यूज़ होगा और आपका एक फ़ोन यूज़ करने पर भी बहुत मज़ा आएगा। दोस्तों इसका इस फ़ोन में जो इंटरनेट स्पीड है वो 245 GB का MB का इंटरनेट स्पीड है, जिससे कि आप आज तक कोई भी फ़ोन में आप लोगों ने ये सुना ही नहीं कि आपका फ़ोन में कितना इंटरनेट स्पीड आएगा। कोई भी कंपनी नहीं बोलता, बिकॉज ये जो ओप्पो है वो उसका जो मैन्युफैक्चरिंग कार्ड है वहाँ पर आप देख सकते हो, जो वहाँ पर एक वर्ड लिखा है इस फ़ोन में जो इंटरनेट स्पीड होगा वो 245 MB का इंटरनेट स्पीड होगा। आप सोच भी नहीं सकते कितना ज़्यादा पावर जैसा इंटरनेट स्पीड होगा, जिससे कि आपका फ़ोन में कोई मूवी देख रहे हो या कोई गेम खेल रहे हो ऑनलाइन में, आपका फ़ोन में कोई स्लो वगैरह नहीं होगा। दोस्तों इसका जो बैक कैमरा है 48 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है। बैक कैमरा इस 48 मेगापिक्सल का बैक कैमरा के ऊपर आपका इस फ़ोन में पिक्चर क्वालिटी डिपेंड होगा। अदर जो 8 और 2 का जो बैक कैमरा है वो दोनों में पिक्चर क्वालिटी डिपेंड नहीं होगा। दोस्तों सिर्फ ये 48 मेगापिक्सल का जो कैमरा है इस कैमरा के ऊपर आपका पिक्चर क्वालिटी डिपेंड होगा। और दोस्तों इसका जो फ्रंट कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, उतना अच्छा नहीं है बिकॉज बहुत सारे फ़ोन में 32 40 भी मेगापिक्सल का कैमरा फ्रंट कैमरा आप लोगों ने देखा ही है। बिकॉज वो ये तो 5G है, 5G फ़ोन में फ्रंट कैमरा बहुत थोड़ा ज़्यादा होता तो बहुत ही मज़ा आ जाता। और इसका जो बैटरी है वो 5000 mAh का बैटरी है और उसके साथ ही साथ 18 वाट का फास्ट चार्जिंग पा सकते हो। फास्ट चार्जिंग थोड़ा ज़्यादा होता तो इस फ़ोन में बहुत कम समय में आपका 0% से 100% चार्ज बहुत जल्दी हो जाता, बिकॉज वाट बहुत कम है, जिससे कि आपका फ़ोन में चार्ज होने में थोड़ा कम समय लगेगा, थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा, कम नहीं ज़्यादा। और इसका जो साइज़ है वो 6.49 इंची का एक साइज़ है। या ये जो ओप्पो है रेडमी जो है वो इस फ़ोन में साइज़ वगैरह बहुत ज़्यादा होती है, जिससे कि आपका गेम खेलने पे मूवी देखने पे बहुत ही मज़ा आता है और बहुत ही कंफर्टेबल फील होता है। ये तो बहुत सारे यूज़र्स ने बोला है। और इसके साथ साथ इसका जो साइड फिंगरप्रिंट है, बहुत सारे फ़ोन में बैक साइड में आप फिंगरप्रिंट पा सकते हो और यहाँ पर आप साइड फिंगरप्रिंट पा सकते हो, जिससे कि आपका फ़ोन में जो ऑन ऑफ का स्विच होता है वहाँ पर आपका प्रेस करने का कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों सिर्फ टच करने पर भी आपका जो फ़ोन है वो ओपन हो जाएगा और ऑफ भी हो जाएगा। और इसका जो स्नैपड्रैगन है 480 का स्नैपड्रैगन है और उसके साथ iOS एंड्रॉयड तो आप लोगों ने पहले सुना ही होगा जो कितना अच्छा एक कॉम्बिनेशन है। उसके साथ ही साथ स्नैपड्रैगन जो है 480 का स्नैपड्रैगन है, इसका भी जो कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत ही अच्छा है कॉम्बिनेशन है। और इसके साथ ही साथ आप पा सकते हो स्नैपड्रैगन जो है 6.1 nm का एक स्नैपड्रैगन है। जितना बड़ा फ़ोन होगा आपका स्नैपड्रैगन उतना बड़ा होता है, ये तो थोड़ा ज़्यादा बड़ा फ़ोन है इसलिए यहाँ पर nm का एक चिप जैसा स्नैपड्रैगन पा सकते हो। दोस्तों यहाँ पर
2G8Z का एक ऑक्टा कोर चिप पा सकते हो। ऑक्टा कोर एक प्रोसेसर होता है, छोटा प्रोसेसर, जिससे कि आपका फ़ोन में जितना ही सिस्टम वगैरह है वहाँ पर एकदम स्टेबिलिटी होता है। और स्टेबिलिटी मतलब क्या होता है? स्टेबिलिटी मतलब आपका फ़ोन कितना पावरफुल होगा, कितना फास्ट यूज़ होगा, ये एक ऑक्टा कोर डिपेंड करता है। और इसका जो पावर है और इसका जो पावरफुल जो बैटरी आप लोगों ने सुना ही होगा, बैटरी में बहुत सारे फीचर्स होती है। ये तो वाटर प्रूफ है, जिससे कि आपका फ़ोन हाथ से पानी में गिर गया, आपका फ़ोन बहुत टाइम से पानी के अंदर है, आपका फ़ोन में जो बैटरी है वो भी वाटर प्रूफ है, जिससे कि आपका फ़ोन में कोई खरोच वगैरह नहीं होगा। दोस्तों इसका जो डिस्प्ले है वो एलईडी डिस्प्ले है। अदर फ़ोन में आप लोगों ने सुना ही होगा एचडी डिस्प्ले, बार यहाँ पर एलईडी डिस्प्ले, उसके साथ गोरिल्ला ग्लासेस भी आप पा सकते हो। आपका फ़ोन हाथ से गिर गया, पानी के अंदर नहीं बाहर गिर गया, तो इस फ़ोन में कोई खर्च वगैरह नहीं होगा। दोस्तों यही था ओप्पो A74 5G फ़ोन। इस फ़ोन आप लोगों को कैसा लगा ये कमेंट करके बोल देना। और इस वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर, और इस चैनल में दोस्तों नया हो तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। हम लोगों के साथ फिर से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।